फैमिली मेंबर्स अभी हम लोग लॉलीपॉप खाएगा। कावन का लॉलीपॉप खाएगा। कावन भाई पूरा खिला रहे। ओ वो वाला चिकन लॉलीपॉप ना, चिकन लॉलीपॉप मोम कैसे लोग मेडिकल लोग लंडा को मैं लॉलीपॉप खाएगा ना बोल रहा था ना। हम सोच रहे थे वो वाला कैंडी वाला लॉलीपॉप ही सोच रहे थे। देखा है तो अम्मा का दुकान का नाम क्या है? आंटी का दुकान का नाम हाँ सनशाइन रेस्टोरेंट। एकदम इंग्लिश क्यों रखा है? आया ओ हाँ यहाँ में लिखा है तो सनशाइन राइस एंड शाइन रेस्टोरेंट। मेरा नर्सरी का नाम भी सनशाइन नर्सरी है ना। ओ नर्सरी भी चलाता है आप? हाँ, अंदर में है तो है देखिएगा जाइए। दिखाएगा हमको? क्यों नहीं दिखाएगा, वो रूम खोल के जाइए ना। ओ तो सनशाइन ये खाली होटल का नाम भी नहीं है, ये क्या बोलते हैं नर्सरी भी है ना। ओ नर्सरी ना किड्स का ना। ओके वाह 17 इयर्स हो गया। ओ लाइट लाइट जला आपने आका लाइट जला दिया ना तो थोड़ा उजला होगा। ये नहीं लाइट तो हम बाहर को निकाला है। ओ आगे देख बाहर लगा। वाला नर्सरी यहाँ पे तो क्या यहाँ में सनशाइन नर्सरी एंड किड्स प्ले स्कूल। हाँ ये मोबाइल नंबर, ये बहुत इम्पोर्टेंट है ना मोबाइल नंबर ना। देखो पूरा ये सब बच्चा यहाँ में आप बिठा सकेगा अपना बच्चा को भी। देखो बहुत सारा है। आंटी को सैल्यूट। आंटी को सैल्यूट दे आंटी। हम सोच रहे था आंटी आपको हम सैल्यूट मारते हैं। वो लोग जानते हैं ना ये मोयम ओ हम तो आज छोटा छोटा था। हम तो फर्स्ट टाइम है आज। देखो आंटी अब अभी पूरा देखभाल करते हैं। हाँ सब हम खुद करते हैं। या बहुत स्ट्रॉन्ग है रे आप। और ये लोकेशन का क्या था? ये तो हाई रीजन है ना। हाई रीजन ना। हाँ नियर वन स्टॉप सेंटर। ओके तो आंटी का ये होटल और नर्सरी स्कूल जो ये क्या बोलते हैं वन स्टॉप सेंटर के सामने में ना, हाई रीजन में है। और पास ही में ये बॉयज हॉस्टल का क्या मेडिकल बॉयज हॉस्टल का ना यहाँ पे। ओए ओके या लॉलीपॉप का लॉलीपॉप। ये बाइक को तो दिखा रहे हो। ये तो बाइक अभी ओ ये क्या है भाई? भाई सर्व करता है क्या? खाने के लिए आया ना। ओ खाने के लिए आया है। अभी देखो टेंटेन ये क्या है? लॉलीपॉप। ओ घुगनी। आपका पर मोबाइल को मत दिखाइए। हाँ क्या मेरा देख दिखा मोबाइल। देखिए या ड्रेसिंग बहुत बढ़िया किया है रे। ये क्या बोलते हैं? केएफसी है तो ये ये बड़ा केएफसी है। लोकल केएफसी है। वाह घुगनी बोल रही है रे दीदी। उसको खाते रहिए ठीक है। नहीं वो नहीं ये वन वाइट कितना है? वन वाइट आपको क्या कॉफी हाफ या फुल आया चाट मसाला। यहाँ रखता Lapukan ni same deh. स्टिक हम मंगा। ये है घुगनी। घुगनी बहुत साल के बाद खा रहे हैं। ये चाट मसाला। हाँ कामुन भाई आज हम लोग को ट्रीट दे रहे हैं, लेकिन किस खुशी में है? ऐसे ही। अच्छा आई डोंट नो कामुन भाई
अभी किसका बाकी है? गनम का बाकी है क्या? हाँ बिरगनम का बाकी है। गनम तेरा ये है बाकी है अभी। अब आइटम निकलते जा रहे हैं। हाँ लॉलीपॉप हम लोग ही मंगा था। सब कुछ हम लोग ही मंगाया। दीदी एक्स्ट्रा साला ला दीदी। Ikola. Oi. Kok, ngomong. Mukbang bait ko kita. Mukbang bait kan madam. Ayo सुन रहे हो क्रंची वाला साउंड BGM अभी सुना मुकबंग बाइट्स। लेग पीस। ओ ये विंग है ना, विंग सॉरी। जाएगा भाई लोग। वाओ आंटी टॉप है रे, टॉप नहीं टॉप एकदम बढ़िया A1। दीदी कितना बोला था? यहाँ में देखो तो कितना है? जाएगा। थैंक यू। आएगा फिर। जाते जाते तो अभी आंटी का दुकान से निकल चुका हूँ और आप सभी ने देखा होगा आंटी होटल भी चला रहा है, साथ ही साथ नर्सरी स्कूल भी चला रहा है। तो विजिट कर देना एक बार, बहुत टेस्टी है। चिकन विंग्स और चिकन लॉलीपॉप खाया था और साथ में घुघनी भी खाया था, बहुत टेस्टी था। सो फैमिली मेम्बर्स गुड नाइट वंस अगेन। और कमन थैंक यू, आपने अंगूर हम दोनों को खिलाया, थैंक यू सो मच। अभी पूरा पेट भी भर गया, बहुत भूख लग रहा था सच्ची में। थैंक यू सो मच। तो गुड नाइट फैमिली मेम्बर्स, सी यू in my next vlog. Bye.